फिर पिला ना दिया फिर पिला कौन तुम जगह छिकता हो चिंता करती बस एक कुन्नी हो टिक न होई जी दिया भाई तुमको देख के मैं तुम्हारा बहुत बड़ा फैन है सत्य कथा कुछ नहीं सत्य कथा हम उठो छ ना मोबाइल में तुम बहुत लाइक करे कोनटा देखि बहुत भल लागे आपन मोबाइल के कोनटा देखि हां चलो एगा बहुत दिन से काम खाई दे जी पेट भरिया गाल पोछा बाहर पानी तो हाय नमस्कार अस्सलाम वालेकुम। तो हम लोग का काम है सांप बचाना, जीव जंतु को बचाना, उसके परिवेश में छोड़ना। तो ये सांप जाल में पड़ा हुआ है, मैं इसको काट के चलो रुओ काई तो चिल्लो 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 से कोन करते देखो खाली चिल्लो के चिल्लो कईटा की सब गुकुरा बाटा ये जल्लर पड़ी जो पानी पी देखुन फिर पिला ना दिया फिर पिला ना पानी काय हल्ला घोड़ा हल्ला ना 4 वर्ष 5 बहुत सारे बहुत जगह हम लोग कोई भी कोबरा हुआ है या मोनोकोल कोबरा हुआ है, कोई भी स्नेक अगर जाल में लगता है तो उसको बहुत तकलीफ से होता है, प्यास होने लगता है कि हम लोग उसको तुरंत से तुरंत पानी पिलाते हैं ताकि आराम से वो थोड़ा रिलैक्स होने के बाद में हम निकालेंगे। ठीक है, दूरे जाओ भाई। हाँ दूरे जाओ जाल से सांप काटने पर सांप बहुत ज़्यादा गुस्सा रहता है, इसको ध्यान से आपको काम करना है। जो भी भारत में स्नेक कैचर हैं भाई ठीक है बुझी में रुओ
ये आपका पोजीशन देख सकते हो, सब बहुत खोल लिया है। ये देखिए फूला हुआ कैसा। सांप को हम लोग थोड़ा सा काटना है तो थोड़ा सा छोड़ देते हैं, क्योंकि पूरा उसका सरप्लस पूरा बॉडी में हो जाएगा। तो बहुत जगह ऐसा क्या होता है ना, सांप भी जाल में रह जाते हैं, लोग फोन नहीं करते, बहुत सारा मर जाते हैं। कभी भी कोई भी सांप अगर जाल में पड़ा है तो प्लीज़, मैं भद्रक डिस्ट्रिक्ट में काम करता हूँ, मेरे को कॉल कीजिए ताकि उसको हम लोग बचा के उसके परिवेश में छोड़ें। इसका जो पीछे में हुड होता है ना, वो देखिए आपको अलग से आएगा, ब्लैक कलर का आएगा। यहाँ पे हर किस्म का मतलब कोबरा मिलते हैं, पर काला नहीं मिलता। देखिए ये आस्था से जुड़ा है, आप नमस्कार करिए, ज्वार कीजिए, करिए, आपका आस्था का बात आपको कोई नहीं रोकता है। ये बहुत खतरनाक सांप है, ये आसपास में घर पे रहेगा तो उसको आस्था समझ के प्लीज ना रखें घर पे, उसको निकाल दें। क्योंकि आप अगर पूजा करना है छोटे से करिए, आपको कोई नहीं रोकता है। क्योंकि मैं पहले बार आया हूँ इस गाँव में, तो यहाँ पे मैं जो देखा, क्योंकि मैं हर जगह जाता हूँ, लोग को अवेयरनेस करता हूँ, लोग को समझाता रहता हूँ। तो प्लीज़ अगर ऐसा कोई जहरीला सांप है तो आप उसको फोटो से कीजिए, न्यूसिकटी सांप से मत कीजिए। ये सब बेटा कहाँ भाई लड़की सादा वाला है এটা ঝিকিরিয়া झिकरिया आ गया ঝিকিরিয়া গ্রাম झिकरिया ला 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 বকুন্দপুর পঞ্চায়েত ঝিকিরিয়া গ্রাম 500 नंबर वार छाड़ दूँ तो जा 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 तो इनके लिए मतलब जानवर का जान बचाना और एक जीव जंतु सांप ऐसा तड़प के मर जाता, तो इस मां समान आदमी ने सांप को बचाया, तो इसके लिए एक अच्छा से ताली मारी आप लोग। हमारा मिर्जा भाई ना कि भी हमको सपोर्ट करके ताली भी उठाओ खेती में ताली। तो ऐसा आप लोग हम लोग को सपोर्ट करते रहिए ताकि इसके परिवेश को हम लोग बचाते रहें, ताकि ये भी जंगल में जीने का अधिकार है। जैसा हमको भी भगवान जन्म दिया, इसको भी भगवान जन्म दिया है। भले काटने से इंसान मर जाते हैं, मरने का कारण भी होता है, कोई फूक झाड़ के चक्कर में बहुत समय अपना नष्ट भी कर देते हैं। उतने समय में अगर हॉस्पिटल पहुंच जाते तो उनको इलाज मिल जाता। तो हमारा बहुत बदलाव आया भी। आप लोग पहले बोलो 10 साल आगे कोई सांप बचता था क्या? सब मार देते थे पीट के। तो जब से भूल कथा तो ठीक तो एबे जेबे ठारू मोबाइल भालने आ लोग को सांप मार नांती भाई गुटे डाकी दियोनी काहे कि जीवनटा नबा। तो बहुत अच्छा लगा, मेरा ग्राम। जय हिंद, जय भारत।